दोस्तों, मुंबई से निकले थे ट्रेन पकड़कर। राजस्थान जाना था। पता नहीं था कि गुजरात के बाद इतना बारिश था, बाप रे। पूरा ट्रैक लदालद पानी से भरा हुआ, चारों तरफ पानी ही पानी। मगर हमारे ड्राइवर साहब बहुत होशियार है। धीरे धीरे करके 10 की स्पीड से हमारी ट्रेन मंजिल तक ज़रूर पहुंचाएंगे।